जन्नत के अंदर 6 चीज नहीं होगी। इस वीडियो में देखो। जन्नत के अंदर मौत नहीं होगी। नंबर 2, जन्नत के अंदर किसी को नींद नहीं आएगी। नंबर 3, जन्नत में कोई किसी से झगड़ा नहीं करेगा। नंबर 4, जन्नत में कोई बेतुकी खला नहीं जाएगा, यानी कि जो कुछ भी इंसान खाएगा वो अपने आप हजम हो जाएगा। नंबर 5, जन्नत में किसी को दाढ़ी नहीं आएगी। नंबर 6, जन्नत में कोई बूढ़ा नहीं होगा। जन्नत में हर एक इंसान जवान रहेगा। क्या आप भी जन्नत में जाना चाहते हैं तो आमीन।